फ्रेंड, आपका देखो ब्लॉग में स्वागत है। आज की मिनी ब्लॉग में ये देखिए फ्रेंड, दादी क्या कर रही है, चलिए दादी से पूछते हैं। दादी क्या कर रही हैं? ये घास करती और सब्जी में है। इससे कोई फायदा? हाँ, घास से सब्जी न होई, गल जाई, खरी न फल गल जाई, पेड़ गल जाई। और फ्रेंड, अगर आपको और कुछ करना तो कमेंट में और किस सब्जी का फायदा पूछिएगा। दादी हाँ, इससे इसको सहायता की जरूरत होती है। बहुत फायदा है, हेल्दी है। डॉक्टर लोग बतावल कि नेनुआ का सब्जी खा, भिंडी का सब्जी खा, बीमारी दूर हो जाई, शरीर हेल्दी रही। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है हमारा खेत। ये देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक फॉर वॉचिंग माय वीडियो।